الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يذلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله الله تعالى إلى كافة للناس بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وطاعته أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر فصل لربك وانحر صدق الله مولانا العظيم در شريف بلدي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بزرگان محترم الله تبارك وتعالى یہ بڑا کرم اور فضل اور احسان ہے کہ اس کریم ذات نے مجھے اور آپ کو دین کا ہم فریضہ نماز جمعہ ادا کرنے کے لیے یہاں جمع فرمایا. ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہماری اس حاضری کو اور ہماری اس نماز جمعہ کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما کر اسے ہم سب کے لیے دنیا اور آخرت میں نجات اور ہدایت کا ذریعہ بنا دے. آمین. گزشتہ جمعہ میں فرعون کی بات کرتے ہوئے بات یہاں تک پہنچی تھی کہ فرعون جس نے 400 سال تک خدا کا دعویٰ کیا اور کہتا رہا کہ انا ربکم الاعلی, زمین کے اندر قرآن مجید کہتا ہے فرعون کے بارے میں کہ فرعون نے زمین کے اندر اس طرح فساد مچایا تھا کہ وہ بادشاہ ہونے کے باوجود لوگوں کو دو گروہ کے اندر تقسیم کیا تھا, ایک بنی اسرائیل اور ایک ان کے لوگ تھے. بنی اسرائیل جو فلسطین سے ہجرت کر کے مصر میں آباد ہوئے تھے اور وہیں پر وہ لوگ رہتے تھے, ان کو شہریت مل گئی تھی, لیکن بنی اسرائیل کے ساتھ فرعون کو ویر تھا, دشمنی تھی. حالانکہ کوئی بادشاہ ہوتا ہے اور کوئی وزیر اعظم ہوتا ہے تو انٹرنیشنل قانون یہ کہتا ہے کہ سارے شہری برابر ہیں اور حکومت کی نظر میں سب برابر, لیکن فرعون اس نے جو ہے دو گروہ کے اندر بنی اسرائیل کے ساتھ الگ رویہ رکھتا تھا اور اپنے قبطی لوگ تھے ان کے ساتھ الگ. اور جب اس کو یہ بتایا گیا کہ بنی اسرائیل میں ایک لڑکا پیدا ہوگا تو وہ تمہیں چیلنج کرے گا, تمہارا اور تمہاری حکومت کا ستیہ ناش ہوگا, تو اس نے کہا, قرآن مجید کہتا ہے کہ اس نے یہ کہا
कि अब जितने बनी इसराइल में औलादे और बच्चे पैदा हो, बॉयज लड़के, उनको कत्ल कर दो और लड़कियों को छोड़ दो। उधर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा, वो जब उम्मीद से हुई तो उसे खतरा पैदा हुआ कि अब मेरा बेटा पैदा होगा और फिरौन ने हर जगह पर पुलिस और अपने खुफिया एजेंसियों को लगाया है और औरतों को लगाया है कि कहीं भी देखो कि बनी इसराइल में कोई औरत प्रेग्नेंट है तो मालूम करो कि बच्चा कब पैदा होगा, और जब लड़का पैदा हो फौरन कहो, हमारे लोग आकर उसे कत्ल कर देंगे। चुनांचे लोग इनाम की वजह से, पैसे की लालच में मुखबरी करते थे और बनी इसराइल की औरतों के पास जाकर देखते थे कि हमल से कौन औरत है। चुनांचे हजरत आसिया को, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की बीवी को फिक्र हुई, हजरत मूसा की वालिदा को, तो वो एक जो है संदूक बनाने वाली, पेटी बनाने वाले के पास गई और वहां कहा कि एक अच्छी लकड़े की पेटी मुझे बना दो, इतनी बड़ी हो और पानी उसमें बिल्कुल न जाए वगैरह वगैरह। तो जो बनाने वाला था सुथार, वो कहने लगा कि उसको तुम क्या करोगी? कहा बस तुम बनाओ, जो मजदूरी होगी मैं दे दूंगी। हजरत मूसा की वालिदा बनाना नहीं जानती थी। दो तीन मरतबा वो गई लेकिन वो टालता रहा, पूछता रहा कि बताओ। तो फिर उनकी वालिदा ने माजरा और किस्सा बयान कर दिया कि ये बात है और फिरौन के जुल्म से मैं अपने बच्चे को बचाना चाहती हूँ, लिहाजा मैं उसको समंदर में डाल लूंगी जब मेरे यहाँ बेटा पैदा हो। अगर लड़की पैदा हो तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर लड़का पैदा हुआ तो समंदर में डाल दूंगी। तो अब जो है उसको लालच आई कि फिरौन ने ऐलान किया था कि जो खबर देगा कि मूसा के जो है कोई खबर देगा कि बनी इसराइल में किसी के यहाँ लड़का पैदा हुआ है उसे इनाम मिलेगा। तो ये तो जल्दी से सुबह के अंदर पहुंचा फिरौन के दरबार में। सिक्योरिटी गार्ड ने पूछा कहाँ जा रहे हो? कहाँ बादशाह से मिलना है। कहाँ नहीं मिल सकते, कहाँ हमें बताओ क्या काम है। कहाँ नहीं, नहीं कह सकते। तो उन लोगों ने कहा तुम नहीं बताओगे तो अंदर बादशाह से मिलने की इजाज़त नहीं है, चले जाओ। एक दिन गया, दूसरे दिन गया, तीसरे दिन गया तो फिर पुलिस ने कहा चलो अंदर जाने दो, उसको बादशाह के साथ कोई काम है। और ये दिल दिल में खुश हो रहा था कि जाऊंगा और जाकर फिरौन को कहूंगा, और अगर वहाँ लड़का पैदा हुआ हजरत मूसा की वालिदा को तो मुझे बड़ा इनाम मिलेगा। और उसके दिल में ये बात नहीं थी, वो बनाने वाले सुथार के दिल में, कि हजरत मूसा के जो है उस औरत के ऊपर क्या गुजरेगी अगर उसके यहाँ बेटा पैदा हुआ, और ये अगर बचाना चाहती है अपने औलाद को और अपने लाल को तो उसमें मेरा क्या नुकसान है। मेरा काम यह है कि मैं संदूक बनाकर उसको दे दूँ। लेकिन तीन दिन तक गया, तीसरे दिन जब अंदर में एंट्री हुई तो फिरौन ने कहा क्यों आए हो, क्या काम है? वो बोलने गया लेकिन जबान बंद। अब वो इशारा करता है तो फिरौन ऐसे भी टेंशन में रहता था, तो पुलिस वालों को बुलाया, सिक्योरिटी गार्ड को कहा कैसे आदमी को तुमने अंदर आने दिया, ये कुछ बोलता ही नहीं है, मेरी मजाक उड़ाता है, ले जाओ उसको बाहर और उसकी खूब धुलाई करो, मारो उसको। तो बाहर ले गए और उसको खूब मारना शुरू किया। और सबने कहा कितने दिन से तुझे पूछ रहे हैं, तू जवाब ही नहीं देता है। कहा बादशाह से मिलना है, बादशाह वहां जाकर कोई बोलता नहीं है, हमें भी मरवा डालेगा तू। खैर बाहर आकर बोलने लग गए। फिर घर पे गया, फिर हजरत मूसा की वालिदा आई, कहा क्या हुआ? कहा ना अभी बनाना है, आधा काम हो गया है। फिर दूसरे दिन गया वापस, बराबर बात कर रहा है बाहर। अंदर गया फिर उन्होंने कहा तू फिर आ गया, जबान फिर बंद। फिर इशारा करने लगा तो फिरौन ने कहा
जितने सिक्योरिटी गार्ड है और पुलिस वाले हैं जो मेरी हिफाजत के अंदर, और जिनका काम है कि बाहर से कौन अंदर आएगा कौन बाहर, उन सबको बर्खास्त करते हैं। अब नए मिनिस्टरों को ले आते हैं, नए पुलिस वाले को और नए सिक्योरिटी गार्ड आएंगे, अब वो सबको बर्खास्त कर दिया, सबको जो है निकाल दिया फिर उन्होंने, कि कैसे पागल आदमी को रोजाना मेरे पास भेजते हो। अरे सबकी तो नौकरी गई, तो उन्होंने सब तो खूब मारा उसको, लेकिन उसके दिल के अंदर लालच थी इनाम की। अब नए लोग आ गए, दुनिया में भी ऐसा होता है, वजीर आजम समझता है, कैबिनेट मिनिस्टर समझता है कि आदमी जो है वो सच्चाई की बात करता है, तो उसको निकाल दिया जाता है, दूसरे को ले आता है। वो देखता है कि हमारी मंशा के मुताबिक ये काम नहीं करता, उनको निकाल देते हैं, दूसरों को ले आते हैं। फिरौन ने ऐसा ही किया, ये फिर जो है बाहर गया, घर पे गया, संदूक बनाई और फिर उसकी वालिदा को दे दी हजरत मूसा की, और फिर बराबर मालूम कर लिया कि कौन से दिन जो है उसकी पैदाइश उसके घर के अंदर होगी, ताकि मैं जाकर बताऊं। लेकिन इधर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की विलादत हुई, उनकी वालिदा ने उनको जो है संदूक में बंद किया, और हजरत मूसा की एक बहन थी, तो माँ और बेटी ने दोनों ने संदूक समंदर में डाल दी। चुनांचे रिवायतों में आता है और कुरान कहता है, हजरत मूसा की वालिदा के दिल में अल्लाह ने इल्का किया कि अपने बेटे को तुम समंदर में डाल दो बस। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा ने डाल दिया, बेटी उनकी थी, बहुत घबराई, बहन थी, बहुत मोहब्बत थी कि मेरा एक भाई पैदा हुआ, मैंने उसका चेहरा देखा, अम्मी ने बंद कर दिया, उसको डाल दिया। तो बहन तो समंदर के साथ उस संदूक के साथ चलने लगी, वालिदा ने डाल दिया और घर पे जाकर वालिदा आराम से बैठ गई। इसलिए कि हजरत मूसा की वालिदा का ये ईमान था कि अल्लाह ने मुझे हुक्म दिया है, जो अल्लाह पूरी कायनात चलाता है, जिसके कब्जे कुदरत में पूरी दुनिया है, और पूरी दुनिया को उसने संभाला है, आसमानों को बगैर सुतून के संभाला, जमीन को संभाला है, समंदर को जारी कर दिया है, पहाड़ों को पैदा किया, बड़े बड़े जानवरों को पैदा किया, उस रब जो है जो सबकी हिफाजत करता है, मेरे बेटे की भी वही हिफाजत करेगा, इसलिए डाल दिया, कोई गम नहीं। अब बहन दौड़ती हुई आई, फिर अम्मी जान संदूक तो जा रही है जहां पर फिरौन का महल है, कहां तुम इत्मीनान रखो, बस मुझे कोई गम नहीं है, मैंने अल्लाह के सुपुर्द कर दिया है। इधर संदूक फिरौन के महल के पास पहुंची तो आसिया और फिरौन की बीवी, मियां और बीवी दोनों समंदर के अंदर स्विमिंग कर रहे थे, और आसिया ने देखा कि कोई संदूक अंदर आ रही है और हमारी तरफ आ रही है, तो आसिया ने हाथ किया तो संदूक जल्दी जल्दी चलने लगी। तो फिरौन से कहा, देख कोई संदूक आ रही है बाहर से, हो सकता है इसमें कोई खजाना हो, क्या है इसमें। तो फिरौन ने भी हाथ किया, जब फिरौन ने हाथ किया तो संदूक पीछे जाने लगी। फिर आसिया हाथ करती है, संदूक आगे आती है, फिरौन हाथ करता है, संदूक पीछे जाती है। तो दोनों खेलते रहे संदूक के साथ। फिर आसिया ने जो है संदूक को करीब बुला ही लिया, पकड़ लिया, और पकड़ने के बाद किनारे पर ले गई, देखा, खोला तो खूबसूरत बच्चा है अंदर में, और अंगूठा चूस रहा है। अब हजरत आसिया ने फौरन उठाया, सीने से लगाया, उसको बोसा दिया पिशानी को, और फिरौन भी आ गया, कहा, देखो कौन है। कहा, बहुत खूबसूरत बच्चा है। फिरौन ने कहा, हाँ ये बनी इसराइल का वो बच्चा है जिसके बारे में मुझे कहा था, ये वही हो सकता है। आसिया ने कहा, मगजमारी मत कर, ये जो है तेरा दिमाग खराब हो गया है, हर मर्तबा तेरे दिमाग में जो है बनी इसराइल का, बनी इसराइल के बच्चों का आ रहा है, हजारों और लाखों बच्चों को तूने कत्ल कर दिया, और मूसा अभी तक बाकी है क्या, वो भी कब से खत्म हो गया, ये तो हमारा बेटा है, ये तो उसको मैं बेटा बनाऊंगा, इसलिए कि मेरे पास कोई औलाद नहीं है। कुरान मजीद ने उसका नक्शा खींचा है, कहे मेरा, मैं बेटा बनाऊंगा उसको, ये हमारी आंखों की ठंडक है। खैर, औरत जीत गई हजरत आसिया, और बच्चे को ले गए हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को, कोशिश की कि दूध पिलाए, किसी का दूध नहीं पिलाया, लंबा वाकिया है,
हजरत मूसा नहीं पी रहे हैं। बहन रोजाना जाती है, पता चल गया कि महल में मेरा भाई पहुंच गया। अब सारी औरतों के अंदर, पूरे मिस्र के अंदर चर्चा हो गई कि आसिया ने किसी को एक बेटा बना लिया जो समंदर के अंदर संदूक में आया, लेकिन किसी का दूध नहीं पीता है। और बादशाह ने ऐलान किया कि जो जितनी औरतें आएगी, जिसका दूध पिएगा बच्चा, उसको बड़ा इनाम दिया जाएगा, महल में रखा जाएगा। अब सारी औरतें इनाम की लालच में आ रही है, लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम दूध नहीं पी रहे हैं। यहां अल्लाह ताला अपनी कुदरत बता रहा है दुनिया वालों और फिरौन को कि जिसने 400 साल तक खुदाई का दावा किया, 400 साल, लेकिन अल्लाह बता रहा है हजारों बनी इसराइल के बच्चों को कत्ल कर दिया फिरौन ने, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला अपनी हिकमत से जो है उस बच्चे को परवरिश कर रहे हैं उसके दरबार के अंदर, उसके दरबार में। ये अल्लाह ताला की कुदरत है। इस वक्त मौजूदा हालात के अंदर, पूरी दुनिया के अंदर जितने बड़ी से बड़ी ताकत हो और बड़े से बड़े जहीन लोग हो, वो अपनी सारी जहानत लगा दे और अपनी सारी ताकत लगा दे, लेकिन अल्लाह तबारक व ताला के हुक्म के सामने और अल्लाह ने जो मंशा और जो प्लानिंग बताई है और बनाई है, उसको कोई आगे पीछे नहीं कर सकता, हमारा ईमान है। आप हजारों लाखों मुसलमानों को शहीद कर दो, इससे पहले दुनिया की तारीख में शहीद हुए हैं, इससे पहले कत्ल हुए हैं, दुनिया की तारीख पढ़ो। कभी इस्लाम के ऊपर, कभी मुसलमानों के ऊपर, और ये बनी इसराइल का वाक्या कुरान में मौजूद है। ये सब खुदा को मानने वाले थे, एक रब को, जिन्होंने फिरौन को खुदा नहीं कहा। आज भी हर आदमी कहता है मुझे खुदा मानो, हम अपनी जबान से कहते हैं। अगर जबान से नहीं कहते हैं तो हम अपने जो है एक्टिंग से कहते हैं, हम अपनी ताकत के बलबूते पर कहते हैं, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला जो है उसके प्लानिंग सबसे बेहतर है। वमकरु मकर अल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन, अल्लाह फरमाते हैं तुम तुम्हारी चालबाजियां करो, अल्लाह कहते हैं हमारी चालबाजियां सबसे ऊंची है, और हमारी चालबाजियां जब अल्लाह की चालबाजी होती है, अल्लाह ताला तबारक व तआला का जो प्लानिंग होता है उसे कोई मिटा नहीं सकता, उसे कोई आगे पीछे नहीं कर सकता। तो अल्लाह वो है जिसने सातों आसमान जमीन बनाए और फिरौन की परवरिश, फिरौन के दरबार में मूसा की परवरिश की, हजारों लाखों बनी इसराइल के बच्चों को शहीद किया, लेकिन मूसा बच गए। आज भी दुनिया के अंदर कत्ल आम होता है, सुबह से लेकर शाम तक कोई किसी को 5 रुपये के लिए कत्ल करता है, कोई किसी को 100 रुपये के लिए, कोई किसी को जमीन के लिए, कोई दुकान के लिए, कोई मकान के लिए, और कोई हुकूमत के लिए, और कोई जमीन के लिए, लेकिन अल्लाह तबारक व ताला का ये मंशा है। अल्लाह तबारक व ताला ने कुरान में ये कह दिया, पहली किताबों में अल्लाह ने कह दिया कि हमेशा हक और सच्चाई ऊपर रहती है और झूठ जो है वो हमेशा मगलूब रहता है। इसलिए बनी इसराइल का ये वाकया मुझे और आपको सबक देता है, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की जिंदगी और फिरौन ने जो जुल्म किया वो, कि एक शायर कहता है, बहुत अच्छा उसने शेर कहा, और क्या कहा हमें समझाने के लिए, क्या कहा कि कागज़ की जो है नाव कभी चलती नहीं और जुल्म की टहनी कभी फलती नहीं। अगर वो बारिश के मौसम में इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश वगैरह में छोटे बच्चे जो है वो कश्ती बनाते हैं कागज़ की, और जहाँ पानी जाता है वहाँ रख देते हैं, लेकिन वो कागज़ होता है थोड़ा सा आगे जाता है, वो फिर वो कश्ती टूट जाती है। तो आदमी जुल्म करता है कश्ती नहीं चलती है, तो जुल्म करने वाला दुनिया में जो भी होगा, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उनकी कश्ती नहीं चलेगी। वो जैसे कागज़ की कश्ती होती है, ऐसे ही जो है उनकी कश्ती होती है कि वो टूट जाती है। अल्लाह तबारक व ताला हम सब को उन लोगों में बनाए जिन्होंने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की हिफाजत की, और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की तालीमात को, और इसके बाद जितने अंबिया आए
اور اخیر میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو اللہ تعالی ہمیں مضبوطی کے ساتھ پکڑنے کی، سمجھنے کی اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.